हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। और आप सब लोग कैसे हो गाइस। आज के ब्लॉग में ऐसा है कि मैं आज रनवे में जा रही हूँ देखने के लिए। और हमारी जो वायु सेना है, जिसे कहते हैं हम एयरफोर्स मतलब आसमान में एयर शो करती है, रंग बिरंगी मतलब अलग अलग चीज़ें बनाती हैं। मैं आपको इस ब्लॉग में ये सब दिखाना चाहती हूँ। चलिए ठीक है, अब मैं एयर शो में जा रही हूँ। वहाँ पहुँच के पूरा वीडियो शूट करके आप लोगों को दिखाऊंगी। आपको भी उतना ही आनंद आया होगा जितना हमें इसे आपके समक्ष प्रस्तुत करके आया है। Once again on behalf of the Suri और अब ये विमान ऊपर आसमान की ओर जाते हुए दर्शा रहे हैं भारतीय वायु सेना अपनी दिशा 90 डिग्री से मोड़ चुके हैं। और विश्वास। और अब ये विमान ठीक आपके सामने से गुजरेंगे। कृपया जोरदार तालियों से उनका उत्साह बढ़ाएं। जाइएगा नहीं, क्योंकि पिक्चर तो अभी बाकी है दोस्तों। टीम अब शुरू करेगी अपने सिंक्रो मैनूवर्स और पहले सिंक्रो मैनूवर के लिए कृपया अपनी टीम रेडी टू प्रेजेंट द बैरल रोल। જામનગર આ ખાસ તમારા માટે છે। This is the Surikiran team wishing you all a very happy Republic Day. And that's our cue. आप लोग प्लीज़, ये तो हम हमारे देश के लिए आप सब देख रहे हो, और हमारे देश के लिए प्लीज़ इतना तो बनता है ना कि हम लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इतना तो आप लोग कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में आप लोग प्लीज़ मतलब हमारे देश के लिए कुछ भी लिख सकते हो, जो भी आपका मन करे। और मैं इतनी मेहनत करके मतलब वहाँ गई और पूरा शूट किया और पूरा वीडियो बना के आप लोगों को दिखाऊंगी। तो प्लीज़ आपको एक शेयर तो बनता है ना हमारी वायुसेना के लिए। ओके, बनी रही मेरे साथ में, मैं आपको पूरा वीडियो दिखाऊंगी।